भूकंप बिस्तर एक विशेष प्रकार का बिस्तर होता है जो भूकंप के दौरान लोगों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इस बिस्तर में विशेष सेंसर लगे होते हैं जो ज़मीन के झटकों को महसूस करते ही सक्रिय हो जाते हैं। जैसे ही सेंसर सक्रिय होता है, बिस्तर तुरंत एक स्टील या लोहे के मजबूत बॉक्स में बदल जाता है। ये तकनीक विशेष रूप से उन स्थानों के लिए उपयोगी है जहां भूकंप अक्सर आते हैं, जैसे जापान, कैलिफोर्निया और तुर्की।